में शिखर सम्मेलन का आज आयोजन किया जा रहा है, वर्चुअल तरीके से प्रधानमंत्री इसमें शिरकत कर रहे हैं। कस्तूरबा गांधी जी और पूजनीय बोंगो माता जी को भी डेडिकेट किया गया है। एक्सेलेंसी, अब मैं आपके ओपनिंग रिमार्क्स आमंत्रित करना चाहूंगा। Your Excellency Sri Narendra Modi, Prime Minister of India, distinguished members of the Indian delegation. Assalamu alaikum, good morning, namaskar. I thank you for your kind words of appreciation. I'm happy to meet you again, particularly on this month of victory. December evokes in all Bangladeshis the spirit of joy, freedom and celebration. As we recall with deep gratitude our father of the nation, Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman, under whose dynamic leadership we earned our great independence. I pay deep homage to the 3 million martyrs who laid down their lives. I pay tribute to members of the Indian Armed Forces martyred in the war. And to their families. I pay my gratitude to the government and the people of India who extended their wholehearted support for the cause of our liberation. Excellency, today is a special day for me. 17 December. This was the day when the Pakistani forces my mother, my sister, my brother, we were all incarcerated. Colonel Ashok Tara, who was a major at that time, on the morning of 17 December, he freed us from the hands of the Pakistani forces. December 16, Bangladesh was free, but we were free on 7th of December. I express my gratitude to the Colonel, to the people of India, to the Mukti Bahini. We were free on that day. Only my sister Rihanna, Joy, and myself, we are alive today. Honorable Prime Minister, India is a true friend. In October 2019, at the Grand Hyderabad House in New Delhi, we met last, and I recall the wonderful hospitality you extended. We have spoken in between over video conference a number of times in between. Much has changed since then. The world has witnessed an upheaval, and mankind's ability to counter the unknown has been put to the test. Millions of lives have been lost, livelihoods destroyed, economies slowed down, societies disrupted. Perhaps the most stark manifestation of the COVID-19 pandemic is that people-to-people contacts have been forced to a standstill. Our hopes to welcome you in Dhaka earlier this year could not be fulfilled.
Yet, I commend the manner in which concerned authorities on both sides have taken forward a bilateral cooperation during these trying times as per directives of our last summit. Throughout 2020, we have witnessed a number of initiatives such as trade through rail routes, high-level visits and meetings, capacity building initiatives, the first trial run of Indian cargo from Kolkata to northeast of India, and of course, cooperation on COVID-19. I must commend you, Excellency, for the manner in which your government has countered COVID-19 in one of the world's most affected and populated zones. Apart from your healthcare packages, the economic packages introduced under your initiative of Atmanirbhar Bharat is admirable. We believe India will play an even more important role in the global economy through your policies taken. In Bangladesh also, we have introduced stimulus packages to the tune of $14.14 billion to offset the economic and social impacts of the pandemic. We have expanded social safety net coverage, providing assistance to more than 25 million people since detection of the virus in early March. Extensive measures have been put in place to contain the second wave of the pandemic. As a result, our economy has sustained an upward growth trend despite widespread disruptions in the international supply chain and decline in consumer demand. We happily recognize the growing dependency of the economies of Bangladesh and India. A good number of Indian nationals are employed in the manufacturing and service sector of Bangladesh and are remittance earners for India. On the other hand, India receives its highest number of tourists and medical patients from Bangladesh. I believe both our countries can move up the global and regional value chains by further integrating our economies, taking advantage of available synergies. Our ongoing connectivity initiatives are catalysts in this regard. A prime example is the resumption of Chilahati-Holdibari rail link, which we will inaugurate today. Honorable Prime Minister, our relations have embarked on a landmark moment. Bangladesh is on the verge of celebrating 50 years as an independent nation. Bangladesh and India are also stepping into the 50th year of establishment of diplomatic relations. Further, we are celebrating the 100th birth anniversary of the father of the nation, Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman. Just a few months ago, we concluded celebrations of the 150th birth anniversary of your father of the nation, Mahatma Gandhi. In Bangladesh, we released a special postal stamp. किसान आंदोलन का आज 22वां दिन है, लेकिन अब तक किसानों की नाराजगी दूर करने में सरकार नाकामयाब रही है। किसान आंदोलन को सुलझाने की कोशिश अब सुप्रीम कोर्ट में शुरू हो चुकी है। कल सुप्रीम कोर्ट में दाखिल याचिकाओं पर लंबी बहस चली, जिसके बाद आज फिर सुनवाई होनी है। बाईस दिन और किसानों का आंदोलन जारी है। कृषि कानून को लेकर किसानों के तेवर कम होने का नाम नहीं ले रहे हैं। किसान ठंड में सड़कों पर डटे हैं, वहीं सरकार की ओर से भी कोई बीच का रास्ता नहीं निकल रहा।
किसानों के आंदोलन के गतिरोध को खत्म करने के लिए सरकार लगातार माथापच्ची कर रही है। मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गया है, जहां आज एक बार फिर सुनवाई होनी है। कल किसान आंदोलन को लेकर सुप्रीम कोर्ट में पहले दिन सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम इस मामले में एक कमेटी का गठन करेंगे जो इस मसले को सुलझाएगी। इसमें किसान संगठन, केंद्र सरकार और इस मामले से जुड़े दूसरे लोग होंगे। कोर्ट ने केंद्र, पंजाब और हरियाणा सरकार को नोटिस जारी किया है। कोर्ट ने कहा कि किसान और सरकार बैठकर कमेटी के सदस्यों के नाम सुझाएं। पार्टी बढ़ाएंगे तो जाएंगे हमारे लोग वहां से, बात करेंगे कमेटी से कि क्या उनका निर्णय रहेगा। तो अगर हम ये बात कहें कि आपने अभी तक तो यस और नो पर रुख रखा हुआ है, और अगर कोई कमेटी बनती है या बातचीत का कोई रास्ता सुप्रीम कोर्ट के कहने पर निकलता है, तो क्या आप कानूनों को वापस लेने के अलावा भी कुछ बात पर मान सकते हैं? बात करेंगे कल कोर्ट का क्या वादा है, कोर्ट की क्या डायरेक्शन आ रही है, तो उसमें बात करेंगे। वो तो कल ही, अब कोर्ट का क्या निर्णय होगा, निर्णय तारीख लगने से पहले निर्णय तो नहीं कोई बता सकता कि क्या होगा। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की अगुवाई वाली बेंच की ओर से की गई सुनवाई में बहस हुई। इस दौरान याचिकाकर्ता के वकील के अलावा केंद्र सरकार की तरफ से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता शामिल हुए। चीफ जस्टिस ने पूछा, याचिकाकर्ता कौन है, क्या किसान है? याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि नहीं, लॉ स्टूडेंट है। सीजेआई ने पूछा, आपकी याचिका क्या है? वकील ने कहा कि हमने बॉर्डर खोलने को लेकर याचिका दाखिल की है, क्योंकि शाहीन बाग मामले में अमित साहनी के केस में कोर्ट ने कहा था कि रास्ता जाम करके प्रदर्शन नहीं कर सकते। सीजेआई ने पूछा, शाहीन बाग में कितने लोगों ने रास्ता रोका था? सीजेआई ने कहा कि हम इस मामले को सभी पहलुओं से देखेंगे, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की परिस्थिति में कोई पिछला उदाहरण नजीर नहीं हो सकता। कोर्ट अब आज दोनों पक्षों की बात सुनेगा। इस बातचीत से पहले किसानों का रुख पहले के जैसा ही सख्त नजर आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट नेगोशिएशन की बात कर रही है, गलबात की गल कर रही है, तो करें गलबात। असली गलबात से क्या मना किया, अभी तो प्रधानमंत्री खुद बात करें, प्रधानमंत्री को खुद बात करनी चाहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री देश का है, देश के लोगों का है, डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी की बात सुननी चाहिए। प्रधानमंत्री खुद बात कर लें, बात करके इसका हल कड्डे, सुप्रीम कोर्ट में पाए के मीडिएटर प्रधानमंत्री को निर्देश करें भी वो गल करे, उसमें क्या बात है, कमेटी बनाने की क्या बात है, जो भी हो उसमें पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, अपने जो है साडे एडवोकेट है उनसे सलाह करेंगे। एक याचिका में दिल्ली बॉर्डर को खाली कराने की मांग की गई है। इस पर भी सीजेआई ने याचिकाकर्ता के वकील से सवाल पूछा। सीजेआई ने पूछा, आप बताइए कौन से किसान एसोसिएशन ने रास्ता रोका है? याचिकाकर्ता ने कहा कि इसकी जानकारी नहीं। कोर्ट ने कहा, अगर आप कोर्ट की मदद नहीं करना चाहते तो फिर बहस ना करें। फिर चीफ जस्टिस ने सॉलिसिटर जनरल से पूछा, कौन कौन से किसान यूनियन हैं जिन पर रास्ता रोकने का आरोप है? एसजी तुषार मेहता ने कहा कि सरकार किसानों से लगातार बातचीत कर रही है, लेकिन किसान कानून रद्द करने को लेकर अड़े हैं। सीजेआई ने कहा, आप हमें किसान संगठनों के नाम दीजिए। सुप्रीम कोर्ट की एंट्री के बाद उम्मीद की जा रही है कि शायद कोई बीच का रास्ता निकले। बहरहाल किसान और सरकार के बीच टशल जारी है, और अब तक आंदोलन खत्म होने को लेकर कोई संकेत नजर नहीं आ रहे हैं। कुमार कुणाल और अनिशा माथुर के साथ संजय शर्मा, दिल्ली आज तक। दिल्ली में इस समय कड़ाके की ठंड पड़ रही है, कई जगह पर थर्ड डिग्री का टॉर्चर झेलना पड़ रहा है, लेकिन इन सब के बीच किसान कंबल, अलाव और चाय के सहारे अपने इरादे दृढ़ किए हुए हैं, आंदोलन में डटे हुए हैं। सर्दी का यह आग का सहारा है और कम्बल अम्बल बस चलता रहता है, सर्दी कितने भी लगे लेकिन हम लोग को तो अपने डटे रहना है। कहीं चाय की चुस्की तो कहीं अलाव का सहारा, कहीं गुनगुनी धूप का आनंद, हमारे तो कहीं कंबल में खुद को समेटे हुए। ये तस्वीरें देश की राजधानी में चल रहे किसान आंदोलन की हैं। इधर दिल्ली में सर्दी ने धीरे धीरे अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। आंदोलन पर डटे किसानों पर भी सर्दी का थर्ड डिग्री टॉर्चर पड़ रहा है, लेकिन किसान अपनी मांगों को लेकर 21वें दिन भी डटे हुए हैं।
पहाड़ों पर चल रही सर्द हवाओं और बर्फबारी के चलते दिल्ली एनसीआर का भी तापमान इस समय काफी नीचे चला गया है। पिछले कुछ दिनों की अगर बात करें तो 4.1 डिग्री सेल्सियस के आसपास दिल्ली एनसीआर का तापमान रहा है। यहाँ किसान भी आंदोलन इस वक्त दिल्ली में कई जगहों पर बॉर्डर पर कर रहे हैं। मैं चिल्ला बॉर्डर पर मौजूद हूँ, यहाँ पर आपको दिखाना चाहेंगे जो किसान हैं वो अलाव का सहारा लेकर के यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अपना आंदोलन कर रहे हैं। सर्दी कितनी भी पड़े लेकिन किसान अपनी मांगों से पीछे हटने को तैयार नहीं है। उनकी जिद है कि सरकार कृषि कानून को वापस ले ले। यही नहीं, किसान गोली खाने तक को तैयार हैं। एक तो आंदोलन की गर्मी से तरोताजा रखे हुए हैं, लेकिन साथ ही साथ चाय की चुस्की भी है। किस तरीके का ये आंदोलन है, किस तरीके का जोश है, क्या आगे की रणनीति? भैया तो आप देख रहे हैं, आगे की रणनीति तो यही, सरकार इन्हें वापसी ले ले, हमारी बनाई हुई सरकार है, और सरकार हमारी बात नहीं मानेगी तो सरकार भी पछतावेगी। आज स्थिति आए सरकार के गले में घंटी आ रही, खावेगा जिम्मरेगा, नहीं खावेगा जिम्मरेगा। अगर किसान की समस्या मान ली तो बचेगा, और जो नहीं, इस आंदोलन को एक ही तरीका रहेगा हमारे पास, तो या तो हम गोली खावेंगे, हमें गोली तो हटा दो, और नहीं हमारी बात मान लो, दो ही रास्ते रहेंगे। चाय की चुस्की और अलाव के साथ किसानों का आंदोलन तो ठीक चल रहा है, लेकिन गाजीपुर बॉर्डर पर मथुरा से आए किसानों का एक दल बेहद अनूठा प्रदर्शन कर रहा है। अलग अलग अनाज, सब्जी, दाल, चावल से सजी प्लेटों के साथ किसान अपना आंदोलन कर रहे हैं। कई तरीके के अनूठे प्रदर्शन, अनूठा विरोध करने का तरीका भी दिखाई पड़ रहा है, और एक तरीका है यहाँ गाजीपुर बॉर्डर पर, जहाँ पर प्लेट में अलग अलग किसानों की जो खेती के प्रोडक्ट है वो लगाए गए हैं। क्या है इसका मतलब, क्यों है, आप कहाँ से आए? हम लोग मथुरा से आए हुए हैं, हमने प्रोडक्ट इसी लगाया है कि इस चीज को हम पैदा कर रहे हैं। सब्जी है, चावल है, दाल है, जितनी भी सब्जी है, अनाज है, मक्का है, सबको हम पैदा करते हैं। हम लोगों से ये खरीद करके सस्ती, और ये बाजारों में हमारे भाइयों को महंगी देते हैं, हमारे भाइयों को महंगी दे करके उनको बेचारों को खिलाते हैं। किसानों की लाइन एकदम क्लियर है, समाधान सिर्फ एक है, तीनों कृषि सुधार कानून खत्म हो। अब आगे की रणनीति किसानों ने बना ली है। ये रणनीति दिल्ली को घेरने की है और आंदोलन को और तेज करने की, यानी किसान आंदोलन को बातचीत से खत्म कराने में जुटी केंद्र सरकार एक नया दांव चल रही है। उसने गन्ना किसानों के लिए करोड़ों रुपए की सब्सिडी का ऐलान किया है। माना जा रहा है कि ये यूपी और उत्तराखंड के किसानों को खुश कर उनका आंदोलन खत्म कराने की कोशिश है। दिल्ली के आंदोलनकारी किसानों के बीच उत्तर प्रदेश के किसान भी अपनी पूरी ताकत दिखा रहे हैं। आंदोलन को पंजाब के किसानों तक सीमित बताने वाली सरकार ने एक बड़ा दांव चला है। केंद्र सरकार ने गन्ना किसानों को बड़ी सौगात दी है। कैबिनेट ने फैसला किया है कि गन्ना किसानों को 3,500 करोड़ रुपए की निर्यात सब्सिडी दी जाएगी। इसके साथ ही 18,000 करोड़ रुपए निर्यात लाभ और दूसरी सब्सिडी दी जाएगी। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि इस साल सरकार ने 60 लाख टन चीनी निर्यात करने का फैसला किया है। सरकार ने इस साल 60 लाख टन चीनी निर्यात करने का निर्णय किया है, निर्यात को सब्सिडी देने का निर्णय किया है। ये सब्सिडी सीधे किसान के खाते में जाएगी, लेकिन किसान के लिए खुशखबरी वो है कि जो प्रत्यक्ष निर्यात होगा, वो निर्यात का जो मूल्य मिलेगा वो भी किसान के खाते में जाएगा। जाहिर तौर पर इसका फायदा उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के किसानों को मिलेगा। वजह ये कि ज्यादातर गन्ना किसान इन दोनों राज्यों में है। माना जा रहा है कि सरकार यूपी और उत्तराखंड के किसानों को खुश कर किसान आंदोलन से उन्हें दूर करना चाहती है। यूपी के किसान आंदोलन से पीछे हटे तो सरकार का काम आसान हो जाएगा। सरकार लगातार तीनों कानूनों को किसानों के हक में बता रही है। एमएसपी की दरों को लेकर, क्योंकि माननीय मोदी जी ने जिस तरह से एमएसपी को लाभकारी बनाया है, और उसके बाद में मुझे नहीं लगता कि कोई संदेह बचा है कि सरकार एमएसपी किसान को मिले, उसका अधिकार उसको मिले, उसके लिए और कृषि क्षेत्र लाभकारी बने, इसके लिए प्रतिबद्ध है। और माननीय मोदी जी की नीति और नियत में कम से कम देश में कोई संदेह नहीं कर सकता। गन्ना किसानों के सब्सिडी का ऐलान करने के साथ ही सरकार ने कहा कि इस फैसले से 5 करोड़ किसानों और 5 लाख मजदूरों को सीधा फायदा होगा। आपको बता दें कि दिल्ली के बॉर्डर पर डेरा जमाए किसानों में यूपी के किसान शामिल हैं।
ऐसे तेवर को नरम करने और किसानों के आंदोलन को शांत करने में सरकार जुटी है। गन्ना किसानों को सब्सिडी देने का ऐलान उसी दिशा में एक बड़ा कदम साबित हो सकता है। आज तक ब्यूरो। किसान आंदोलन का मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में है। सबसे बड़ी अदालत में आज सुनवाई होनी है। सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बनाने को कहा है, लेकिन किसान संगठनों ने कहा है कि पीएम मोदी की निगरानी में कमेटी बननी चाहिए। किसान मजदूर संघर्ष समिति के प्रमुख का कहना है कि कोई और कमेटी बनाने से गतिरोध लंबा खींचेगा, इसीलिए प्रधानमंत्री को आगे आना चाहिए और समाधान निकालना चाहिए। आपको बता दें कि कल ही सुप्रीम कोर्ट ने जब इस मामले पर को लेकर जनहित याचिका पर सुनवाई की, तो उस दौरान ये कहा गया कि एक कमेटी बनाई जाए और बातचीत से ये रास्ता निकले। राष्ट्रीय मुद्दा है और किसान बॉर्डर पर बैठे हैं, तो जल्द से जल्द इसका समाधान हो। लेकिन अब किसान संगठनों की तरफ से कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री की निगरानी में ये कमेटी बने, प्रधानमंत्री इसमें दखल दें और समाधान निकालें। हालांकि जब कोर्ट में सुनवाई होगी तो उसके बाद ये तस्वीर साफ हो पाएगी कि कमेटी का स्वरूप क्या होगा, यानी कौन अध्यक्षता करेगा, कौन कौन से पक्ष इसमें शामिल होंगे, किस तरह के एक्सपर्ट्स होंगे, जिसके आधार पर इस मुद्दे का समाधान निकले। यानी ये मामला अगर और लंबा खिंचता है तो किसान संगठनों का यह कहना है कि प्रधानमंत्री दखल दें और समाधान निकालें। बात मौसम की करेंगे। दिल्ली का पारा लगातार गिरता जा रहा है, लेकिन 22 दिन से जारी किसान आंदोलन ने सियासी पारे को और ज्यादा बढ़ा दिया है। दिल्ली की सीमा पर इस लड़ाई का फिलहाल कोई अंत नहीं दिखता। हालांकि सुप्रीम कोर्ट में आज इसी मसले को लेकर सुनवाई होने जा रही है। जमीन का ये टुकड़ा दिल्ली का हिस्सा है, वही दिल्ली जहां कानून बनते हैं, कायदे तय होते हैं, जहां देश की किस्मत का वही खाता लिखा जाता है। उसी दिल्ली के एक हिस्से में आंदोलन का ये अलाव 22 दिनों से अनवरत जल रहा है। और देख सकते हैं कि अभी भी सिंघू बॉर्डर पर किसान धरने बैठे हैं, आंदोलन कर रहे हैं लगातार। उनका यही कहना है कि जो हमारी मांगे हैं वो पूरी करनी पड़ेगी, फिर उस कानूनों को वापस करना पड़ेगा, एमएसपी को लेकर गारंटी कानून बनाना पड़ेगा। ये हिंदुस्तान के किसान हैं, खेतों में खून पसीना बहाते हैं तो मुल्क खुशहाल हो जाता है, और यही किसान खून जमा देने वाली ठंड में हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। बहुत ठंडी का मौसम आ गया, पर अहीं अपना बंदोबस्त करके आए हैं, अहीं रजाइयां सब कुछ सियार वास्ते पूरे गर्म कपड़े लेके आए हैं। बाकी सानू पूरा हिंदुस्तान, पूरा भारत जिहड़ा सहयोग दे रहा, गर्म कपड़े, खोवा, अलसी और जो वस्तुआं चाहीदियां सानू पूरा सहयोग दे रहा। जिन्ना ही राशन लियांदा वा उह चों साडा 1 किलो आटा नहीं अजे लगा। दिल्ली को जानने वाले जानते हैं कि दिसंबर की इस ठंड का मतलब क्या होता है, कितना मुश्किल होता है इस सर्दी का सामना करना, इससे जूझना और जीतना। एक बार फिर दिल्ली में पारे ने गोता खाया है, ठंड 5 डिग्री के करीब जाकर ठिठक गई है, लेकिन इन किसानों के हौसले नहीं ठिठके हैं। चाहे जितनी भी कुछ हो, हम अपने हक के लिए लड़ने आए हैं, हमें ठंडी की कोई परवाह नहीं, हम सड़कों पर रेलेंगे, जैसे भी हो हम लेट लेंगे, लेकिन हम अपने हक लेके जाएंगे। मोदी सरकार को विनती है कि वो जल्दी से जल्दी काले कानून है जो वो वापस ले। ये दो तस्वीरें इसी दिल्ली की हैं। राजपथ पर तंदुरुस्ती के लिए सैर करते दिल्ली वाले और दिल्ली की सीमा पर देश को तंदुरुस्त रखने वाले किसानों का संघर्ष। 22 दिन बाद भी सीमा पर डटे किसान और सत्ता प्रतिष्ठान के बीच घमासान थमा नहीं है। ये किसान वापसी नहीं जाएगा, किसान के मान सम्मान का सवाल है। अब मांग का सवाल कम रहेगा, किसान के मान सम्मान का सवाल है। सरकार बिल वापसी नहीं लेने की जी, मतलब तानाशाही होगी। अगर सरकार भी हठ धर्मी तो है भाई, किसान की भी हठ है, सरकार की भी। अब देखेंगे किसकी हार जीत जो कुछ होगा। अभी हम लोगों ने कहा है कि बातचीत करने के लिए तैयार हैं, उनका प्रस्ताव आएगा तो निश्चित रूप से सरकार बातचीत करेगी। ये कानून किसानों के जीवन स्तर में बदलाव लाने के लिए आए हैं। इन कानूनों के पीछे भारत सरकार की नीति और नियत दोनों सही है। 22 दिन बाद भी दिल्ली बॉर्डर पर संघर्ष की वही तस्वीरें दिख रही हैं। देश की सबसे बड़ी अदालत ने दखल दे दी है, शायद समाधान का रास्ता यहीं से आगे बढ़े। दिल्ली से हिमांशु मिश्रा के साथ आज तक ब्यूरो।
सरकार अब तक किसानों को भरोसा देती रही है, एमएसपी का वादा करती रही है ताकि गतिरोध को खत्म किया जा सके। उससे एक कदम जाकर अब सरकार खुद किसानों के बीच पहुंच रही है। केंद्र में मंत्री, बीजेपी के मुख्यमंत्री सम्मेलन कर रहे हैं। वह एक्ट किसानों के जीवन में परिवर्तन लाने वाले हैं। किसानों के कंधे पर रखे बंदूक चुरा रहे हैं, मार दिया मोदी ने, अरे तुम करो तो पुण्य और मोदी जी कह रहे तो पाप। किसान को आजाद करने का काम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। दिल्ली बॉर्डर पर किसानों की आवाज बुलंद हो रही है तो देश के दूसरे हिस्सों में सरकार किसानों से मुखातिब है। किसान कह रहे हैं उनके हितों को गिरवी रखा गया है तो सरकार घूम घूम कर कह रही है, ये तकरार तो भ्रम के शिकार होने का नतीजा है। तीन नए कृषि सुधार बिल जो आए हैं वह किसान की हर समस्या का समाधान है। देश भर में किसान इसका स्वागत कर रहे हैं, समर्थन कर रहे हैं, मुझे भी आकर मिल रहे हैं, लेकिन पंजाब में कुछ अंदेश दिखाई देता है। उसके अनेक कारण हैं, लेकिन पंजाब की भी किसान यूनियन से हमारी वार्ता चल रही है और जल्दी समाधान निकलेगा, ऐसी मुझे पूरी आशा। यूपी में योगी आदित्यनाथ, हरियाणा में मनोहर लाल खट्टर, मध्य प्रदेश में शिवराज कैलाश विजयवर्गीय, उत्तराखंड में त्रिवेंद्र सिंह रावत। केंद्र सरकार और बीजेपी ने कृषि कानूनों पर किसानों को भरोसे में लेने का अभियान छेड़ दिया है। मंत्री, मुख्यमंत्री, तमाम दिग्गजों को मोर्चे पर उतारा गया है। दिल्ली में बात नहीं बन रही तो सरकार ने बाकी किसानों की तरफ कोशिशों का रुख मोड़ दिया है। 12 दिसंबर 2020 हरियाणा के किसानों से मिले नरेंद्र तोमर, 13 दिसंबर 2020 उत्तराखंड के किसानों से मिले नरेंद्र तोमर, 14 दिसंबर 2020 यूपी, केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना, बिहार, हरियाणा के किसानों से मिले नरेंद्र तोमर, 15 दिसंबर 2020 कच्छ में किसानों से मिले पीएम नरेंद्र मोदी, 15 दिसंबर 2020 यूपी के किसानों से मिले नरेंद्र तोमर, 16 दिसंबर 2020 ग्वालियर के किसान सम्मेलन में नरेंद्र तोमर, रीवा के किसान सम्मेलन में शिवराज सिंह चौहान, इंदौर के किसान सम्मेलन में कैलाश विजयवर्गीय, 17 दिसंबर बरेली के किसान सम्मेलन में योगी आदित्यनाथ। इन कानूनों के माध्यम से किसान के पास टेक्नोलॉजी पहुंचेगी, इन कानूनों के माध्यम से किसानों के पास प्रोसेसर पहुंचेंगे, एक्सपोर्टर पहुंचेंगे और किसान वैश्विक मानकों के अनुसार खेती कर सकेगा। किसानों के कंधे पर रखे बंदूक चुरा रहे हैं, मार दिया मोदी ने, ये किसान विरोधी कानून है, अरे तुम करो तो पुण्य और मोदी जी कह रहे तो पाप। धन्य भी कांग्रेस, जरा भी शर्म नहीं आती। एक दिन में दस उधर बजाए उजू टर्न तुरंत गलत है, गलत है, गलत है। और राहुल बाबा जिसका चौकीदार चोर है, चौकीदार चोर है, तो जनता ने ऐसा पछाड़ा कि आज तक लूट। इस कृषि बिल को लाकर किसान को आजाद करने का काम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। क्या नरेंद्र मोदी जी ने गुनाह किया है? अब कुछ तस्वीर ऐसी बन रही है कि इस घमासान में किसान के मुकाबले में किसान ही हैं और इसका अंजाम कहां जाकर थमेगा ये कोई नहीं जानता। भोपाल से रवीश पाल सिंह के साथ आज तक ब्यूरो। बात अब लखनऊ की करेंगे जहां पर 3 बसों में आग लग गई। आग की वजह का पता नहीं चल सका है लेकिन तीनों बस एक जगह पर खड़ी थी, आग इतनी भयानक थी ये सभी जलकर खाक हो गए। तस्वीरें आप उस जगह की, उस वक्त की देख सकते हैं जब इन बसों में ये भीषण आग लगी, दूर तक धुआं देखा गया, काफी देर बाद आग पर काबू पाया जा सका। लखनऊ से तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, 3 खाली बसों में आग लगने की एक घटना, पूरी तरह से जलकर ये बसेस खाक हो गई। हालांकि ये आग कैसे लगी अभी इसका पता नहीं चल पाया है। राहत की बात यह है कि कोई जान माल का नुकसान नहीं हुआ। बोलो हाई रहे, गाड़ी हटा ले। आसपास के लोग ये जो तस्वीरें हैं वो बयां कर रहे हैं कि आसपास के लोग ने देखा कि कैसे इन 3 बसों में आग लगने के बाद इस पूरे इलाके को खाली कराया।